नहीं, योर लास्ट लेक्चर वी हैव जस्ट डन, आई थिंक द ओके इंट्रोडक्शन पार्ट, राइट? नथिंग मच यस द चैप्टर. सो टुडे ऑफिशियली वी आर स्टार्टिंग दिस चैप्टर, दैट इज हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन. ओके, नाउ एज पर आई टोल्ड यू रिगार्डिंग द क्रोमोसोम स्ट्रक्चर, यू हैव टू नो ऑल दैट, राइट? आई हैव टोल्ड यू ऑल दोस थिंग्स. सो इट्स बेटर दैट आई थिंक एवरीबडी हैव रिवाइज्ड एंड कम. से यस ऑर नो. How many of you have done or not done? Yes, miss. Yes. Done? Okay. Yes. Fine. We will be revising it, so don't worry about that. So just a minute. I'll share the screen for you people. All are attentive, right? Yes. Okay, I'm sharing the same notes, Sabarish. Don't worry. I'm sharing the same notes. So you don't have to worry about for that. Just a minute. I'll be sharing the same notes for you people. Can you all see the screen? Yes, ma'am. Yes, yes. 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 Visible, like whatever is the written part, is it visible to all of you properly? Yes. Okay, fine. So, yes, last lecture we have seen that chromosomes, from the chromosomes DNA will be obtained. We saw what are characters, we saw what are traits. Okay, we also have seen that character is not just dependent on your external appearances, whatever is being seen. We have also said that it depends on your nature and your personality also. So it is mental and physical both. Fine. Now, before going to anything, let us have a short discussion about the structure of DNA. So if you see here regarding structure of DNA, this we have seen already in your 9th standard, that DNA is double-stranded. Yes? Agree or no? Yes. DNA is double-stranded. The lines which are present in between, like this, the structure which I am zooming for you people. So this is, these are your nitrogenous bases where on the ladders they will be fitting off. So the important thing which we have seen over here is that there are four nitrogenous bases. What are the four nitrogenous bases? Adenine, guanine, thymine. So adenine, guanine, cytosine and thymine. These four are the nitrogenous bases which are present, in which we already know that A always pairs with T, that is adenine pairs with thymine and cytosine pairs with guanine. Okay. Now, we have seen this pairing, but we don't know in detail, we really don't know in detail that how does the pairing takes place. Like, ma'am, what? So, adenine is always pairing with thymine, guanine is always pairing with cytosine. But if you see the difference over there, so A and T, in between A and T, you have two hydrogen bonds by which they are linked. Can you make out from the diagram? Or you want me to zoom it more? No, miss. No, ma'am. So A and T both will be joined to each other by two hydrogen bonds, whereas G and C will be joined to each other by three hydrogen bonds. So this is important. This is asked in your... MCQs. Okay. Now, DNA and RNA mein sabse bada difference. DNA is double stranded. Right, children? Yes, miss. Yes. RNA is single stranded. Yes. But one more thing, since RNA is single stranded, RNA doesn't have another strand to get like combined or attached to any of the other. So it is just single strand. It consists of A, G, and fourth one is the changed nitrogenous base. For example, here it is A, G, C, T, whereas in your RNA, it is A, G, C, U. So your thymine gets replaced by uracil, asked as an MCQ. Am I clear till here? Yes. Yes. I hope I am clear till here. यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए, because it included a few things of your previous year also, as well as the notes are important, because let me repeat that thing.
the notes are important because even if you forget about RNA and DNA sometime, so after few months, even if you open the notes, you can get back to that thing and you can get linked over there. Am I clear till here? So I don't think there has to be any problem with this. Mm. Okay, any doubt till here, please ask me right now, because then I am moving to RNA. So I'll be completing DNA at once. So ek bar DNA khatam ho gaya, so we want to DNA. Yes, Abhrish, everything clear? Vaishnavi? Janeshwari, everybody? Yes, Mata, Anaga? Okay. मैम अभी डीएनए आपने बोला था हमको प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ना है राइट सो दैट विल बी टेकन प्लेस बाय आरएनए यस सो व्हाट टू डू अबाउट डीएनए व्हाई डू वी नीड डीएनए बेसिकली जरूरत ही क्या है डीएनए का डीएनए के पास पूरा इंफॉर्मेशन है ना उनके बिना कैसे काम सॉरी कैन यू रिपीट इट सॉरी आई एम नॉट एबल टू हियर यू टीचर द होल इंफॉर्मेशन दिस इज विद डीएनए ना एग्जैक्टली अभी प्रोटीन बनाना है प्रोटीन सिंथेसिस करना है तो कुछ तो इंफॉर्मेशन चाहिए विदाउट द इंफॉर्मेशन व्हाट यू विल कोड फॉर एग्जांपल या व्हेन अ न्यूबॉर्न बेबी मतलब नया बॉर्न जब आता है लाइक व्हेन द बेबी इज बॉर्न सो व्हेन द बेबी इज बॉर्न इट ऑलरेडी इनबिल्ट हैज 46 क्रोमोसोम्स 23 फ्रॉम मॉम 23 फ्रॉम डैड So, वो कहां से आएगा क्रोमोसोम्स फ्रॉम द डीएनए सो इट इज गेटिंग इट इज कैरिंग द इंफॉर्मेशन विद अस व्हाट इज द इंफॉर्मेशन जीन्स विच विल बी कोडिंग द कैरेक्टर विच कैरेक्टर्स इट विल बी कोडिंग स्किन कलर आई कलर हेयर कलर ऑनेस्टी सिंसियरिटी हाउ फुलिश यू आर हाउ यू कैन मेक अदर पर्सन मोर फूल आउट ऑफ इट हाउ मेनी लाइज यू कैन गिव ओके सो दीज are the characters, different characters which you get from your parents. अभी सभी characters parents से मिलते हैं क्या? हाँ, लेकिन कुछ कुछ हम खुद से भी लेते हैं. हम लोग को जो group पसंद आता है, हम उसकी चीजें भी ले लेते हैं. So we try to build our own different characters. और वो ऐसे characters होते हैं ना कि उसका कोई use नहीं होता. So that is the external part we are talking. सो राइट नाउ डीएनए का स्ट्रक्चर समझना जरूरी था डीएनए का पर्पस समझना जरूरी था अब मैं क्या करने वाली हूँ नेक्स्ट टॉपिक जो अपना है वो है ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन ट्रांसलोकेशन मैम ये तीन क्या है ये तीन स्टेप्स है किसका स्टेप्स है सिंथेसिस का प्रोटीन सिंथेसिस का वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद प्रोटीन सिंथेसिस तो उसके स्टेप्स है नाउ Before going to the actual steps, like before entering into the steps, I would like to show you the diagrams. Kiska diagrams? So, sabse pehle, what is RNA? Deoxyribonucleic acid. Ribosome nucleic acid. RNA. Three types of RNA, mRNA, tRNA. Structure कैसा है हमको पता कैसे चलेगा उसका function क्या है वो दिखता कैसे तो what we are going to do, I will share screen for you. We'll see the diagrams first. How exactly the RNAs look like. अच्छे से देख लो because इसके बाद मैं एक video play करने वाली हूँ तो हम उस वीडियो में पूरा ये प्रोटीन सिंथेसिस का स्टेप पूरा प्रोसीजर देखेंगे आर यू अंडरस्टैंडिंग ओके मैम यस मैम यस प्रोटीन सिंथेसिस का जब वीडियो चालू हो जाएगा तो यू पीपल विल बी लाइक मैम ये क्या है मैम ये क्या है तो आई कैन नॉट पॉज एंड टेल यू ओके ये है ये वो है सो एटलीस्ट मैं पहले डायग्राम्स दिखा देती हूँ सो दैट इट बिकम्स इजी फॉर यू पीपल टू identify them in the video matlab aapko khud se hi pata chal jayega ki wo kya hai okay so let me just share it anybody who wants to take the screenshot can take it but if you want I am going to share the whole pdf to Keshav sir so he will share the whole pdf with you you can download the pdf you can use it wherever you want so don't waste time in taking screenshots and writing anything just understand mera wala क्या हुआ सबरीश
मेरा वो तो स्क्रीनशॉट से गया आई एम नॉट एबल टू हियर यू कल का जो नोट्स का दो स्क्रीनशॉट्स रह गए मैं भेज दूंगी ना पीडीएफ पूरा फिर भी यू वांट स्क्रीनशॉट तो एट द एंड ऑफ द लेक्चर यू रिमाइंड मी आई विल शो द पीडीएफ टू यू यू टेक व्हाटएवर स्क्रीनशॉट यू बट आई विल बी सेंडिंग द पीडीएफ सो डोंट वरी अबाउट इट बट पीडीएफ अभी नहीं मिलेगा यू विल गेट इट एट द एंड ऑफ द टॉपिक सो थिंक अकॉर्डिंगली नाउ सबरीश इज थिंकिंग मैं स्क्रीनशॉट लूं कि पीडीएफ स्क्रीनशॉट ही दे दो स्क्रीनशॉट because you don't have to wait to study for the part then if you have the screenshot you can start by yourself okay fine just a minute I'll just come Okay. Ready? Yes. Yes, miss. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Now, can you see this screen? Yes, ma'am. Okay. What have they given you? These are the important things, huh, which you remember. Kya diya hai? RNA is the second important nucleic acid of the cell. The first kaun sa hua important? DNA. DNA. It is single-stranded and consists of sugar, phosphate backbone and four types of nitrogenous bases A, G, C, U. Ye bhi humko pata hai. The nucleotide is the smallest unit of the chain of RNA. So types of RNA, mRNA, rRNA and tRNA. अभी स्ट्रक्चर देख लेंगे सब लोग एक बार दिस इज एमआरएनए अ लॉन्ग स्ट्रैंड फॉर्मिंग विद नाइट्रोजनस बेसिस इज योर ये जो यहां पे कैन यू सी दिस बिट्स छोटा छोटा बिट्स जो लगा है उसके ऊपर यस ब्लैडर दोस आर योर नाइट्रोजनस बेसिस ए जी सी यू दोस आर योर नाइट्रोजनस बेसिस जो आगे जाके अटैच होने वाले हैं ठीक है नेक्स्ट राइबोसोमल आरएनए कैन यू सी द राइबोसोमल आरएनए Yes. Like a cotton ball, या फिर it looks like a बड़ा सा राइजोम जैसा रहेगा so like that. Next is transfer RNA. So this, please look at this diagram very carefully. This is transfer RNA. सबसे लास्ट में जो प्रोसीजर रहेगा जो हम फिनिश करेंगे वो टाइम पे ट्रांसफर RNA ही काम करेगा ठीक है So I don't want to go in much depth of this. इतना देख लिया आप लोगों ने बाकी सब आपको पता है So we can run the video now. अभी और एक इम्पॉर्टेंट चीज अगर आपको वीडियो में वॉल्यूम नहीं आ रहा है डोंट वरी मैं आपको ओरली यहाँ पे वीडियो पॉज करके एक्सप्लेन कर दूंगा सो यू डोंट गो फॉर दैट पार्ट कि ओके वीडियो नहीं सुन सुनाई नहीं दे रहा है यू जस्ट हैव टू बी अलर्ट बाय दिस दैट्स ऑल एम आई क्लियर हाँ वीडियो के बीच में कोई भी मुझे क्वेश्चन मत करो बिकॉज वो लिंक टूट जाएगा तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाओ बाद में पूछो इफ यू हैव एनी डाउट नोट इट डाउन वी कैन रीप्ले द वीडियो लेटर बट वंस आई एम इन द फ्लो लेट इट हैपन ठीक है चलो कैन यू ऑल सी द वीडियो Yes, miss. Yes. The screen is visible. Can you hear the audio also? Yes. No, ma'am. No. Sound? Miss. Sound कुछ भी नहीं आ रहा है? नहीं. नहीं. मैम ड्रिल मशीन जैसा आवाज आ रहा है. अरे वो ड्रिल मशीन ये बाजू में चालू है इसके लिए ओके वेट वेट वी कैन डू इट फ्रॉम स्टार्ट यू टेल मी नो मिस नो मिस इसमें आवाज आएगा ही नहीं नो मिस क्या बोल रहे हैं आवाज आता नहीं है
अच्छा ठीक है चलेगा, शेयर में आता नहीं है। ओके मैम ऑडियो शेयर क्लिक करो जहाँ पे आप स्टॉप शेयर करते हो। वी डोंट नीड द साउंड, इट्स ओके। मैं पॉज करके आप लोग को एक्सप्लेन कर दूंगी, आप सिर्फ वहाँ पे लिख के जो आया उसके ऊपर ध्यान दो, ठीक है? Yes, yes. No need for audio. I told you in the beginning only. Chalo. Let us start it. Yes, yes. तो सबसे पहले तो हम हेडिंग देख लेंगे क्या दिया है, डीएनए टू प्रोटीन। सो नाउ यू अंडरस्टैंड व्हाई देयर वाज अ नीड टू स्टडी डीएनए। यस यस, डीएनए से स्टार्ट कर रहे हैं, वी आर मूविंग टुवर्ड्स द प्रोटीन नाउ। ओके सो यहां तक हम कहां पे आए हैं, वी आर इनटू द डीएनए स्ट्रक्चर, राइट? डीएनए के अंदर व्हाट आर प्रेजेंट? क्रोमोसोम्स ना बेटा, क्रोमोसोम्स के अंदर यू हैव प्रेजेंस ऑफ जीन्स। अब क्या होगा, ये आपका डीएनए स्ट्रैंड है। अब ये डीएनए स्ट्रैंड मैं आपको दिखाती हूँ, दिस डीएनए स्ट्रैंड इज डबल स्ट्रैंडेड। तो अभी ये आरएनए पॉलीमरेज आके क्या करेगा, इन दोनों डीएनए स्ट्रैंड को ओपन कर देगा, धीरे धीरे उनको अनजिप करना चालू कर देगा। व्हाट डू यू मीन बाय जिपिंग? जिपिंग मतलब जिप लगाना इज व्हाट, attaching, unzipping is opening, ठीक है? So we'll see that both the strands are going to open. So let us see. Which is RNA polymerase, which is coming there. Now what is happening? This RNA is slowly, slowly opening the or unzipping the DNA. Now what is happening, what are the bases doing there, can you see there? I would like to pause over here. Dekho, A attaching with U, why A is attaching with U? Yes, tell me. So please mute yourself, if you want to answer then only you unmute yourself. Tell me why A is attaching U? बिकॉज डीएनए में ए अटैचेस टू थायमाइन, इसीलिए आरएनए में ए किसको अटैच होगा, यूरेसिल को होगा ना? यूरेसिल, यस। समझ रहा है क्या मैम? दोनों अटैच होने के बाद क्या करते हैं? वही तो, अरे सुनो तो पहले, उतना खत्म तो होने तो आगे का देखते ना, देयर इज अ वेरी बिग प्रोसेस, डोंट वरी। अभी फिलहाल सिर्फ उनका अटैचमेंट चल रहा है, सो वेट। अब ये जो ब्रश के जैसा बाहर निकल रहा है, ये है आपका मैसेंजर आरएनए। व्हाट इज दिस कॉल्ड एज? मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए हमने डायग्राम में देखा अभी जस्ट। यस यस। ओके सो इन शॉर्ट व्हाट इज हैपनिंग, इन शॉर्ट व्हाट इज हैपनिंग, पे अटेंशन टू मी। डीएनए डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, आरएनए पॉलीमरेज आएगा, सबको धीरे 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 ओपन करते जाएगा। जैसे ओपन करेगा, नाइट्रोजनस बेसिस वहां से निकल निकल के अटैच होंगे एंड देन रिलीज होंगे वहां पे। तो व्हाट इज दैट पॉइंट व्हिच इज गेटिंग आउट, दैट लाइन व्हिच इज गेटिंग आउट, दैट इज एमआरएनए, स्ट्रैंड ऑफ एमआरएनए। तो माय फर्स्ट एमसीक्यू टू यू पीपल, वेयर इज एमआरएनए फॉर्म? इन द न्यूक्लियस, आरएनए polymers, where in the nucleus, outside the nucleus, where is mRNA formed? In the nucleus, mRNA is formed in the nucleus. अब आगे क्या स्टेप होगा मैं आपको बताती हूँ। जैसे वो mRNA निकल रहा है, वो धीरे धीरे करके ऊपर आके न्यूक्लियस के बाहर निकल जाएगा। और कहाँ पे जाएगा बाहर निकल के? न्यूक्लियस के बाहर क्या है?
साइटोप्लाज्म है ना, हाउ आर यू बिहेविंग चिल्ड्रन आई डोंट नो. न्यूक्लियस के बाहर क्या है, पानी है क्या, जमीन है क्या है, साइटोप्लाज्म. सेल, आर यू गेटिंग द पॉइंट, वेयर आर वी, वी आर इनसाइड अ सेल. इनसाइड अ सेल यू हैव न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर यू हैव साइटोप्लाज्म. तो अगर न्यूक्लियस में से एमआरएनए स्ट्रैंड बाहर निकल रहा है तो वो कहाँ पे जाएगा, इनटू द साइटोप्लाज्म. वीडियो देखो आपको समझेगा. ओके आई आई शेयर इट अगेन. वेट, okay, I have repeated the procedure. The RNA is coming here, unzipping the DNA strands. इसके बाद में क्या करेगा? See, the attachment starts and it releases again for forming the mRNA. अब वो strand धीरे धीरे बनते जाएगा, वो जब तक unzip होते जाएगा तब तक वो mRNA का strand बनते जाएगा. mRNA का strand ऊपर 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 आ गया, ये अपना mRNA form हो गया. Now this will move out of the nucleus. See now. अगर कुछ, अगर कोई उसको डिफेक्टिव लगता है, कैन यू ऑल हियर मी? यस एमआरएनए में कि किसी का इंफॉर्मेशन, मतलब जेनेटिक कोड या वो इंफॉर्मेशन नहीं लेके आया है, कोई डिफेक्टिव है, तो वो उसको खुद ही कट कर देते हैं, उसको आउट कर देते हैं और रिमेनिंग टू पीसेस एक साथ ज्वाइन हो जाते हैं. इन शॉर्ट, इनको, इनके पास इंफॉर्मेशन है जो ये लोग डीएनए से कैरी करके लेके जा रहे हैं बाहर न्यूक्लियस के. तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, जो भी इंफॉर्मेशन लेके जाना है वो सही लेके जाना है ना, गलत थोड़ी लेके जाएंगे. ठीक है, सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस नेक्स्ट. नाउ वेयर आर दे गोइंग? दे आर गोइंग आउट ऑफ द न्यूक्लियस. ओके, एंड वेयर विल दे गो? दे विल गो टू द साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म. Now again ribosome has come. अब ये ribosome क्या करेगा मैं आपको बताती हूँ. Ribosome will start moving slowly, slowly, slowly on the mRNA strand, and वो tRNA वहां से बाहर निकलेगा, that is the transfer RNA, and transfer RNA is going to have a triplet codon. What do you understand by the word triplet codon? It has 3, 1, 2, 3. It has 3 nitrogen bases. देखेंगे. अभी ये जो नीचे का आपको पूरा ये इंडिया के फ्लैग जैसा दिख रहा है ना, ग्रीन, yes. वो है आपका नाइट्रोजनस बेसिस जो आके नीचे उस एमआरएनए पे अटैच होगा. और ये जो ऊपर राउंड कलर राउंड दिख रहा है आपको, ये आपका अमाइनो एसिड है. तो टोटल कितने अमाइनो एसिड्स होते हैं? 20 अमाइनो एसिड्स होते हैं जो रिपीट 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 पे जाते रहते हैं. आर यू अंडरस्टैंडिंग? यस यस यस. ओके, तो अभी क्या होगा देखो. कैन यू सी द नाइट्रोजनस बेसिस वहां पे क्या लिखे है? मैं एक बार वापस दिखाना चाहूंगी. वो देखो वहां पे नाइट्रोजनस बेसिस लिखा है UCA. So now, yes, Anagha, tell me, U जाके किसको अटैच होगा? Yes, teacher. U जाके किसको अटैच होगा? U. Cytosine. No, बेटा. Adenine. Adenine को जाके अटैच होगा ना? बिकॉज ध्यान देंगे, डीएनए में अगर एडिनाइन थायमाइन को हो रहा था तो यहाँ पे आरएनए की बात चल रही है ना अभी, तो आरएनए में एडिनाइन किसको अटैच होगा? यूरेसिल को होगा ना? यूरेसिल, राइट है. और सेकेंड सी है ये, सबरेज सी किसको अटैच होगा? मैम जी के साथ. जी के साथ, गुड, वेरी गुड. देखो ए अटैचिंग विद टी,
सी अटैचिंग विद जी, ये मैंने आपको वो स्क्रीनशॉट जब आपको लेने के लिए बोला नोट्स का, उसमें भी मैंने लिखा हुआ है और आपने शायद डायग्राम सही से देखा नहीं। इसका मतलब इट्स ईदर यू आर नॉट अटेंटिव और आई डोंट नो यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग द थिंग। अगर एडिनाइन थायमाइन के साथ हो रहा है अटैच डीएनए में, तो आरएनए में थायमाइन है क्या? पहली बात नहीं है ना, थायमाइन की जगह पे क्या है? यूरेसिल है ना? यूरेसिल एग्जैक्टली। तो क्या होगा, एडिनाइन इज गोइंग टू पेयर अप विद यूरेसिल, थायमाइन है ही नहीं यहाँ पे। गुआनाइन किसके साथ अटैच होगा? साइटोसिन के साथ। अब थर्ड क्या दिया है देखो, वापस ए दिया है, मतलब एडिनाइन किसके साथ अटैच होगा? एग्जैक्टली। तो वो लोग ऐसे जगह पे जाके कोड जाके वहां पे अटैच होंगे जहां पे उनको उनका एंटीकोड मिलेगा। मैम व्हाट इज एंटीकोड नाउ? उनका उल्टा, इनका कॉम्प्लीमेंट्री। समझ में आ रहा है क्या? जैसे सुनो, ध्यान से सुनो, यू सी ए अगर ये कोडॉन है तो इसका एंटीकोडॉन क्या रहेगा? ए जी यू। समझ रहा है क्या? yes. जब ये एंटीकोडॉन और कोडॉन एक साथ आएंगे तो वो टाइम पे अटैचमेंट वहां पे होगा और वो एक एक एमिनो एसिड वहां पे छोड़ेंगे। धीरे धीरे ऐसे बहुत सारे अमीनो एसिड एक दूसरे के बाजू में आ जाएंगे एंड दे विल फॉर्म अ पॉली न्यूक्लियोटाइड बिग चेन एंड दैट चेन इज योर प्रोटीन सिंथेसिस। चलो वीडियो देखते हैं। Can you see this process? What is happening? They are attaching, leaving, attaching, leaving. Ma'am, ये क्या कर रहे हैं? Attach करके leave कर रहे हैं, लेकिन ऊपर क्या हो रहा है वो देखेंगे पहले, ठीक है? देखो ऊपर क्या हो रहा है, see, see what is happening upside. एक एक अमीनो एसिड ज्वाइन हो रहा है और क्या बना रहा है? पूरी एक चेन बना रहा है। कैन यू सी दैट? यस। गॉट इट? यस। ओके, अब ये चेन जाके पूरा एक कंबाइन होके इट इज गोइंग टू मेक अ प्रोटीन। आई होप आई एम क्लियर टिल हियर। यस यस यस। How was the video? Good. Nice. समझ में आया? Yes. See, it is genetics. It is genetics. इसमें थोड़ा तो दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर genetics easy होता ना तो आज मैं भी scientist बन जाती थी, लेकिन easy नहीं है। You have to study a lot for that. Lot. When we used to refer for genetics, हमारे पास इतने बड़े बड़े authors के books होते थे, उसमें से वो topic ढूंढना, alleles and monohybrid and dihybrid, वो सब पढ़ना used to be a very big thing. और वो सिर्फ definition देके नहीं छोड़ते थे, you have concepts and concepts in that. So are you understanding? ये video अगर आपको चाहिए तो इसका link भी मैं भेज दूंगी, आप लोग देख लेना। मैडम ये protein बनने के बाद ये protein किधर जाता है? Sorry? ये प्रोटीन अभी जो बन गया ना, या ये प्रोटीन अभी किधर जाएगा? ये प्रोटीन आपका बॉडी अब्सॉर्ब कर लेगा। ओके मैम, और जो ट्रांसफर क्या मैम, जो ट्रांसफर आरएनए है जिसमें अमीनो एसिड, मैम जो ट्रांसफर आरएनए है अमीनो एसिड चला गया तो वो ट्रांसफर आरएनए का क्या होगा? कुछ नहीं, वो चले जाएंगे, उनका काम उतना ही है। उनका नाम क्या है? ट्रांसफर आरएनए। वो सिर्फ वो जो कोड्स है 1 2 3, वो कोड्स, वो नाइट्रोजनस बेसिस, वो इंफॉर्मेशन को सिर्फ कोड करके निकल जाएंगे। दे आर जस्ट ट्रांसफरिंग, यू नो व्हाट दे आर ट्रांसफरिंग एक्चुअली, ईच ट्रांसफर आरएनए इज गेटिंग अ प्रोटीन विद देम। तो वो क्या करेंगे, आएंगे अपना कोड देखेंगे, ओके अटैच अटैच अटैच। और इसीलिए नाइट्रोजनस बेसिस कौन किसके साथ पेयर होता है ये जानना बहुत जरूरी है। And initially when I asked you question, Anaga, you couldn't answer it, right?
या प्रोटीन इज मेड अप ऑफ न्यूट्रिएंट्स, व्हाटएवर वी कंज्यूम, व्हाटएवर वी ईट एज फूड, उसमें से प्रोटीन बनता है. सो ये एक्चुअल प्रोटीन सिंथेसिस का प्रोसेस है अपने बॉडी में. व्हेनेवर यू ईट, अभी पल्सेस खाते हो, लेग्यूमिनस प्लांट्स का तुम लोग जो मूंग मटकी एंड ऑल दैट, सो दोज आर हाईली प्रोटीनिशियस. यू हैव मिल्क, यू हैव एग्स, यू हैव मीट. सो व्हेन यू ईट दैट, तो उसमें से लिटरली ऐसे ये प्रोटीनिशियस फॉर्मेशंस होते हैं. दिस इज हाउ द प्रोटीन सिंथेसिस इन द बॉडी टेक्स प्लेस. मैम प्रोटीन सिंथेसिस, हम तो खाना खाते हैं, तो प्रोटीन होता कैसे है एग्जैक्टली? अभी मैंने समझो कल चिकन खाया, ठीक है, चिकन जैसे पेट में गया, डाइजेशन स्टार्टेड. मैम डाइजेशन मतलब क्या? चिकन तो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स में गया है अंदर, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में, तो सबसे पहले मेरा बॉडी चिकन के पार्ट्स को स्मॉलेस्ट यूनिट्स में, कॉम्प्लेक्स से सिंपल में कन्वर्ट करेगा. तो किस में कन्वर्ट करेगा? अमाइनो एसिड्स में कन्वर्ट करेगा. तो ये जो अमाइनो एसिड्स वहां पे जो फॉर्म हो रहे थे ना, वो अमाइनो एसिड्स में कन्वर्ट होगा. Are you getting my point? और फिर इसी अमाइनो एसिड्स को, there are about 20 अमाइनो एसिड्स, तो उसी तरीके से पूरा प्रोटीन फॉर्मेशन होता है. इसीलिए जब प्रोटीन का स्मॉलेस्ट फॉर्म बोला जाता है तो उसको अमाइनो एसिड बोला जाता है. ओके, प्रोटीन इज ब्रोकन डाउन इंटू अमाइनो एसिड, फैट्स इज ब्रोकन डाउन इंटू फैटी एसिड्स, स्टार्च इज ब्रोकन डाउन इंटू कार्बोहाइड्रेट्स. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? प्रोसीजर जानना है, समझ लो एक बार, वीडियो देखो, साइड में टेक्स्ट बुक रखो, रीड करते. एक्चुअली वो रीडिंग जो दिया है वो बहुत ही बकवास दिया है, जो टेक्स्ट बुक में दिया है. व्हाट दे डू इज दे स्टार्ट विद द टॉपिक एंड दे स्टॉप देयर, दे डोंट कंटिन्यू द टॉपिक इन डिटेल. तो मुझे उतना एक वो पेज खत्म करने के लिए, वन एंड हाफ पेज खत्म करने के लिए मुझे आपको एक एक्स्ट्रा ये पूरा लेक्चर लेना पड़ा उसके लिए. यू गेट द मीनिंग ऑफ दैट, कि वो डिफिकल्ट नहीं है बट उसको प्रॉपरली समझना जरूरी है. अभी वन मोर थिंग, एमआरएनए फॉर्म हुआ, न्यूक्लियस के बाहर गया, साइटोप्लाज्म में चला गया, वहां पे जाके राइबोसोम वापस आएगा. तो राइबोसोमल आरएनए का काम क्या है? अनजिपिंग का काम करेगा बस. सेकेंड टाइम क्या करेगा? सिर्फ मूव करेगा धीरे धीरे धीरे. कब तक मूव करेगा? जब वो अमाइनो एसिड्स का, प्रोटीन्स का वो इंफॉर्मेशन सेट हो रहा है. सिंपल. आर यू अंडरस्टैंडिंग देविका? व्हाई आर यू सो लॉस्ट? मैम राइबोसोमल आरएनए अनजिपिंग के बाद जिपिंग भी कर देता है. बोलो मैम, राइबोसोमल आरएनए अनजिपिंग के बाद जिपिंग भी कर देते हैं. राइबोसोमल आरएनए व्हाट? मैम जो डीएनए को अनजिप करते हैं ना, उसके बाद वे जिप ऑटोमेटिकली हो जाते हैं, वे कर देते हैं वापस. सी व्हाट राइबोसोम विल डू, इट विल जस्ट अनजिप एंड इट विल गो, दैट्स इट. उसका काम ही वो है. और सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज मुझे कोई बताएगा, डीएनए को अनजिप करने का जरूरत क्या है? डायरेक्ट डीएनए यूज क्यों नहीं होता? डीएनए है डबल स्ट्रैंडेड. अब ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में यहाँ पे है नाइट्रोजनस बेसिस. मुझे अगर नाइट्रोजनस बेसिस को बाहर एक्सट्रैक्ट करना है तो मुझे सबसे पहले उसको कट करना पड़ेगा. तो हाउ हु विल डू द कटिंग वाला पार्ट? राइबोसोम करेगा, वो आएगा तो अनजिप करेगा और उसमें से जो भी बेसिस है वो बेसिस को बाहर निकालेगा और उसी बेसिस से क्या बनता है अपना अंडरलाइन एमआरएनए. समझा? और सब पूरा गेम आपके एमआरएनए पे डिपेंड करता है. जितना अच्छा और एक्यूरेट आपका एमआरएनए बनेगा, बिकॉज वो आपका इंफॉर्मेशन है, उतना जल्दी और अप्रोप्रिएट आपका प्रोटीन्स बनेगा. मैम प्रोटीन का एग्जांपल्स तो दो हमको, अमाइनो एसिड का तो एग्जांपल दो, जो अटैच हो रहा था वन सेकेंड थर्ड फोर्थ, ल्यूसीन, देन यू हैव लाइसीन, यू हैव एलेनाइन, देन यू हैव ग्लाइसीन, ग्लूकोनामाइड, या यू हैव सो मेनी, 20, एग्जैक्ट 20 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट है. सबके नाम मुझे याद नहीं है, जितने याद थे मैंने बोल दिया. ठीक है,
अगर आपको नाम देखना है तो मैं स्क्रीन शेयर करती हूँ, अगर आपको नोट डाउन करना है फॉर दोज पीपल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख कहाँ गया या। अब ये जो नोट्स है इसमें मैंने ये पूरा प्रोसीजर मेरे मन के हिसाब से मैंने लिखा है उसको। सो दीज आर द नेम्स लाइसिन ग्लाइसिन एलेनिन, ठीक है, इसमें और ल्यूसिन भी आएगा, फिर लाइसिन बहुत है, वैलिन भी आएगा, वैलिन बी ए एल आई एन ई वैलिन। मैम हमने वैलिन कहीं पे तो पढ़ा है लेकिन हमको याद भी तो आना चाहिए, कहाँ पे पढ़ा है वैलिन? लास्ट ईयर क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स में क्या पढ़ा था? आरबीसी का स्ट्रक्चर अगर गलत होता है तो वैलिन के जगह पे दूसरा प्रोटीन आ जाता है, सिकल सेल एनीमिया। माय गॉड माय चिल्ड्रन नॉट रिमेम्बरिंग एनीथिंग, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मेरे स्टूडेंट्स को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं क्या करूं? सिकल सेल एनीमिया याद है कि भूल गए? वो भी याद है, याद है, मैं याद है मैं। सिकल सेल एनीमिया मैंने बोला था कि अगर वो थोड़ा सा भी सिकल शेप का आपका आरबीसी हो जाता है तो ऑक्सीजन कम लेके जाएगा बॉडी में, तो उसमें वैलिन गेट्स रिप्लेस्ड बाय योर सिक्स अमाइनो एसिड गेट्स रिप्लेस्ड बाय वैलिन, तो एक सिर्फ एक अमाइनो एसिड का जगह बदलने की वजह से सिकल सेल एनीमिया होता है। ने लॉस्ट क्यों बैठे हो यार? Shall I change my place? You people are not able to listen to me. आवाज आ रहा है क्या? Yes, yes, yes. Okay, wait. One minute. Yes, tell me. Miss molecular structure. समझा नहीं? कौन है ये समझाने वाला? हाँ बोलो, क्या नहीं समझा वो भी बोलो, speak up. I think everything is clear. वीडियो दिखा दिया था मैंने अच्छे से, इफ यू वांट आई शेयर द लिंक आल्सो, सो दैट आगे जाके कंफ्यूजन आपको लगता है, एंड प्लीज मैं एक अच्छा सजेशन दूंगी, सो डोंट फॉलो योर दैट टेक्सटबुक का पेज प्लीज, मतलब डेफिनेशंस वहां से लो बट एक्सप्लेनेशन उसमें से मत, बिकॉज व्हाट इज गोइंग टू हैपन यू विल फॉरगेट थिंग्स, ऐसा मुझे लग रहा है। अगर वीडियो आप लोग देख लोगे तो एंड इवन द नोट्स व्हिच आई एम गोइंग टू फॉरवर्ड इट टू यू दैट हैज प्रॉपर explanation regarding everything in that, so even if you follow that that is okay because you have to write by your own words, so chalega, but definitions should be proper, clear? Okay, now last question. Yes. Anaga ko ek question karke main jaati hu, let's see what she answers jo usne wrong bola tha. Okay, so tell me where a kisko attach hoga, a nitrogenous base will attach to what in DNA? In DNA, nitrogenous base A will attach to which nitrogenous base? DNA में thymine और RNA में uracil. Clear है? Yes. All right, don't worry. बराबर बोला है तुमने. But I just wanted to test whether you really okay. नहीं तो वापस वही confusion because unless and until you don't understand that कि कौन किसके साथ attach.
won't understand the process जो हमने वीडियो में देखा पूरा. Okay. Am I clear? Okay. Okay. अभी कुछ confusion नहीं है ना? नहीं नहीं. Okay. One more question is, where is mRNA formed? Anybody can answer. Where is inside the nucleus? Inside the nucleus. Inside the nucleus. ये polymerase किसने लिख के दिया है? Nihit ने. Nihit क्या confusion है बेटा? Polymerase तो कुछ है ही नहीं ना nucleus में. नहीं मैम वो RNA रहता है जिधर वो detach होता है वो क्या नाम है वो पूछना था. क्या क्या? वो जिधर unzip होता है वो कौन सा रहता है वो पूछना था. See. DNA is double stranded. तो उसको unzip करने के लिए you need the this thing your RNA polymerase. That is your RNA ribosomal polymerase या RNA polymerase. तो वो polymerase क्या करेगा? Since वो double stranded है, तो वो उसको unzip करेगा और उसको open करेगा और उसमें से information बाहर निकालेगा. That is what we saw in the video, right? Yes, ma'am. Yeah. Yes. So polymerase is not the answer. What my question was, where is mRNA formed? So mRNA is formed where? Inside the nucleus. Once the mRNA is formed, where it goes? Cytoplasm. Cytoplasm. Here hai matlab. ठीक है. So once it is out, अभी एक बार DNA से, I mean एक बार nucleus से वो बाहर निकल गया, तो उसके बाद it is not going to go back to that. उसका जरूरत ही नहीं है ना? Because mRNA form होगा, वो बाहर निकल जाएगा, उसके बाद क्या होगा? What is going to happen? RNA polymerase will come there. Once the polymerase comes there, after that the tRNA comes there. tRNA का काम क्या है? सिर्फ transfer करेगा. क्या transfer करेगा? Amino acids. तो एक-एक amino acid को वो join करेगा, उसको transfer करेगा, and ultimately they will start sticking up each to each other and it will form a big polynucleotide chain and that chain is called as the protein chain. Last mein kya hoga? Chain ek saath aayega aur that is going to form a whole big protein. It is not protein chain actually, that's amino acid chain which comes together to form the protein. Am I clear till here? Yes. Yes, ma'am. So here we end up with only first page of the topic. Okay. That is about DNA, RNA, and important that is protein synthesis. Why so many efforts for this topic? Because jitna bhi maine papers dekha hai, usme transcription, translocation, translation, that is the protein synthesis, it is always been asked, the whole process. Theek hai? Now here we end up with heredity part. And what is the name of the chapter? Heredity and evolution. We have to start with evolution. ठीक है, so heredity is done. Okay, PDF will be shared to you people, link will be shared to you people. Anything else done? Okay, the next part is about evolution. Now when we start about evolution, before going to any of that, मतलब उसमें मैम क्या पढ़ना है क्या नहीं, तो I want to know from your side, what do you mean by evolution? क्या है evolution का मतलब क्या है? The word change. Okay. Changes. Continuously the changes happen. Why do the changes take place? Why do the changes take place? For development, advancement. Development. Right? Isn't it? Okay. Abhi evolution ke bare mein, if I really want to know about my ancestors, if I really want to know about like what happened exactly few years before kya tha ya hundreds of years before kya tha, so what is the ek proof chahiye humko, ek evidence chahiye, wo dekh ke wo evidence ek bar aap dekhenge to uske baad you can rely on that and you can say yeah aise kuch cheeze pehle hui thi, isn't it? So regarding what they have done, they have started your evolution part with few of the evidences. कुछ एविडेंसेस उन्होंने ऐसे दिखाए हैं जिससे यू विल ट्राई कनेक्टिंग दोस थिंग्स लाइक एनाटॉमिकल एविडेंसेस, वेस्टिजियल एविडेंसेस, देन यू हैव मॉर्फोलॉजिकल एविडेंसेस. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एविडेंसेस व्हिच दे हैव गिवन यू.
Now they can ask you a question on this. Give any two types of evidences. You have paleontological, embryological, five. Almost five evidences हम पढ़ेंगे, next lecture में पढ़ेंगे. They will be asking you, give any two types of evidences. Anything it can be, morphological, paleontological, whatever. Ma'am, six. हाँ? Six evidences. Six evidences. Okay. एक मैं भूल गई, ठीक है? Six evidences. So any of the two will be asked to you people. तो उसका answer लिखना कैसे? So वही same. I will show you the notes. उसमें ही मैंने सब short में लिख के रखा है. So examples पता होना जरूरी है और definition क्या दिया है exactly उसमें. So यहाँ से you have to use your brains again now. Because you have to relate few things. So what will be that relation? You have to relate those things. That we will see in the next lecture. आज हमने बहुत ही बड़ा टॉपिक कवर किया है प्रोटीन सिंथेसिस का, तो मैं नहीं चाहती कि उसमें कुछ और आके एडिशन हो जाए. Because otherwise at the end of the lecture you will be like, ma'am हमको कुछ भी नहीं समझा. So I don't want that thing to happen. Today heredity part उसका पूरा चैप्टर क्लोज हो जाएगा. So I don't want anybody asking this later. Like okay, कुछ डाउट है अगर आप पूछ रहे हो that is okay. But आज मैंने बहुत बार काफी बार पूछ लिया आप लोगों को, कुछ डाउट होता तो आज ही हम पूरा उसको क्लियर कर देते. So that next lecture we can directly start with evolution. And don't worry, evolution will be like वो comparatively फटाक से खत्म भी हो जाएगा और समझ में भी आएगा. And Sabrish, about the notes part, you won't get it in between. You will get the notes at the last. जब मैं पूरा चैप्टर फिनिश कर दूंगी, तब तक जब जब मैं नोट्स डिस्प्ले करूंगी, यू कैन टेक स्क्रीनशॉट, यू कैन स्टडी अकॉर्डिंग टू योर विश. ओके, क्लियर? फाइन? ओके, वी स्टॉप हियर टुडे. बी फ्रेश फॉर द नेक्स्ट लेक्चर बिकॉज वी हैव टू स्टार्ट विद अ न्यू कॉन्सेप्ट. ठीक है, चलो तब तक के लिए टेक केयर. थैंक यू मैम. पीडीएफ सेंड करोगे ना? हाँ भेजूंगी, मना किधर किया है. आई विल सेंड यू द पीडीएफ. बट व्हाट डिड आई से जस्ट नाउ? नॉट इन बिटवीन द टॉपिक्स, वंस द एंड ऑफ द टॉपिक, एंड लास्ट में. मैंने अगर पीडीएफ भेज दिया ना, तुम लोग मेरा लेक्चर ही अटेंड नहीं करोगे, फिर पीडीएफ से ही पढ़ लोगे पूरा जो मुझे नहीं चाहिए. पीडीएफ के लास्ट टू पेज स्क्रीनशॉट नहीं लिए है. सो ओके, नेक्स्ट लेक्चर में मैं डिस्प्ले कर दूंगी, तब आप ले लेना. ओके, ठीक है. ओके, चलो. Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you.